हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। हेल्थ की दुनिया में आप लोगों का स्वागत है। गाइस, आज मैं आप लोगों को कोर्टेक्स एलएस सिरप के बारे में बताने जा रही हूँ। यह सिरप बच्चों के लिए बहुत उपयोगी है। जिन बच्चों को सांस फूलने, एलर्जी, खांसी की शिकायत रहती है, उन बच्चों के लिए ये एकदम अल्कोहल रहित सिरप है। इसमें हाइड्रोक्लोराइड सिरप, जियोफिनिश एंड अम्ब्रोक्सल ये सब चीज़ें मिली हुई हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट ना है। जिन बच्चों को धूल मिट्टी से एलर्जी, खांसी आदि की परेशानी हो, उन बच्चों में को यह सिरप दिया जाता है। ये सिरप एक खुराक में ही अपना असर दिखाती है। यह सिरप सुबह, दोपहर, शाम 5-5 ml या चिकित्सक के अनुसार दिया जाता है। इस सिरप की प्राइस 85 रुपये हैं। गाइस, यह सिरप बहुत ही बढ़िया है। यह सिरप किसी भी उम्र के बच्चों को दिया जा सकता है। यस गाइस, अपने बच्चों का ख्याल रखें, क्योंकि कोविड का टाइम आ गया है। कोविड फेफड़ों पे ही असर डालता है और यह सिरप फेफड़ों को बहुत ही सुरक्षित रखता है। थैंक यू गाइस। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू। हैव अ नाइस डे। गॉड ब्लेस यू। गाइस, ये सिरप आप अपने बच्चों को ज़रूर दिलाएं। थैंक यू। हैव अ नाइस